हेलो, वेलकम बैक। सो गाइस, इस वीडियो में फ्री कॉपीराइट फनी साउंड्स मिलेंगे जिनको इजीली रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स में यूज कर सकते हैं। इनका नेम नोट करने की ज़रूरत नहीं है और इन्हें डाउनलोड कैसे करना है ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Gapada pada pada pa gapada sa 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 gapada pada pada chana na na chana. Huh? Oh yeah. Oh shit! Oh shit! मैंने इस वीडियो में सभी साउंड्स को मेंशन नहीं किया ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। गाइस, इन साउंड्स को डाउनलोड करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद इस लिंक पर क्लिक करना होगा। यहाँ से डाउनलोडिंग फाइल पर क्लिक करके आप 50+ साउंड्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।